बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं आज आपको खांसी के नुस्खे के बारे में बताऊंगा जो बेहतरीन और सस्ते में सस्ता इलाज है। सिर्फ 10 रुपये में आपकी जान छूट जाएगी। आए प्रैक्टिकल देखें, आगे चलते हैं। ये मदार के फूल लेने हैं। ये मदार के फूल हम इस तरह लेने हैं। ये मदार के फूल, ठीक है, आप देख सकते हैं ये मदार के फूल हैं। मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ये हमारे काम के नहीं, जो इसके बीज से मधानी निकलती है हम वो हमारे काम की है। जो ये है, ये मधानी, ये है मधानी, देख सकते हैं आप। ये हमारे काम की ये है, ये हमारे काम की है, लेकिन ये हमारे काम की हरगिज़ नहीं। ये हम ज़ाया कर देंगे, लेकिन ये हम महफूज करेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह अब ये 5 दिन तकरीबन गुज़र चुके हैं। ये खुश्क हो गए हैं। ये जो आग की जो मदार की मधानी हमने निकाली थी फूल से, ये अब खुश्क हो चुकी हैं। ऐसे अब इसको क्या करना है, इसको जितना इसका वज़न हो उतने दुगना मिश्री कोज़ा तोल कर उसमें सफ़ू बनाएं। सफ़ू बनाकर इसको भी पाउडर बनाएं। पाउडर बनाकर आपस में मिक्स कर दें और छान कर महफूज कर लें। ये नसफ चाय का चमचा, खुश्क खांसी हो, तर खांसी हो, हर किस्म की खांसी में ये बेहतरीन काम करता है। अगर जल्दी हो, अर्जेंट ज़रूरत पड़ जाए तो हम क्या करेंगे, इस ताज़े फूल का हम गुलकंद बनाएंगे। ताज़े फूल का नहीं, लेकिन इसकी जो मधानी है निकाल कर इस मधानी का ताज़ी को हम गुलकंद बनाएंगे। गुलकंद कैसे बनाया जाता है, लिंक डिस्क्रिप्शन में मैंने दी हुई है, आप गुलकंद का तरीका देखें। ये आप जानते हैं तो खांसी कितना बड़ा शदीद इतना मर्ज़ तो नहीं, लेकिन बेचैनी वाला मर्ज़ है। आप पड़ोसी हो, साइड पर बैठने वाला शख्स हो, ऑफिस हो, दफ्तर हो या स्कूल हो, या कोई भी ऐसा या घर ही क्यों ना हो, तो किसी को खांसी होती है तो नींद हराम हो जाती है। ये 10 रुपये में खांसी का मुकम्मल इलाज है। आप इस्तेमाल करके देखें, बिल्कुल फ़कीरी नुस्खा है। आप इस्तेमाल करके देखते हैं। मैं आपको सच्ची बात करूं, अगर ये देसी टोटके आप इस्तेमाल करें तो ये 10 रुपये वाली चीज़ें 100 रुपये में मिलती हैं। अगर ये आप खुद इस्तेमाल करें, ये टोटका एक बार इस्तेमाल करके देखें तो आप पेट एतवार से भूल जाएंगे। आपको ये भी मालूम नहीं होगा कि इस मर्ज़ की खांसी की कोई भी सुर्फी कोल वगैरह होती है कि नहीं होती। इसलिए अगर आप ये खुद इस्तेमाल करेंगे और आपको वो मालूम हो जाएगा कि ये 10 रुपये में खांसी का कितना बड़ा इलाज है। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।